आज मैं बताऊंगी अगर बच्चे को खांसी बहुत ज़्यादा आए तो क्या उपाय करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी आए या फिर गला ख़राब रहे, अच्छे से आवाज़ ना निकले या फिर गले में दर्द हो तो इस तरीके से अदरक ले लें। अदरक धुला हुआ साफ़ होना चाहिए और इसके बाद लौंग और काली मिर्च ले लें। लौंग और काली मिर्च को कूटकर पाउडर बनाना है। लौंग जो है शरीर में गर्माहट लाता है और काली मिर्च से गले में दर्द रहता है या फिर आवाज़ अच्छे से नहीं निकलता है तो उसमें बहुत ज़्यादा फायदा करता है। तो इस तरीके से लौंग और काली मिर्च ले लें। और अदरक भी शरीर में गर्माहट लाने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। तो चलिए दिखाती हूँ कि कैसे इस्तेमाल करना है इसे। तो देखिए मैं कुटनी ली हूँ, तो इतना काली मिर्च और लौंग नहीं चाहिए, बस एक लौंग चाहिए और 2 काली मिर्च। तो मैं ज़्यादा इसलिए कूट रही हूँ ताकि पाउडर हम निकाल सकें। अगर एक लौंग और 2 काली मिर्च कूटेंगे तो पाउडर निकालने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा, तो इसीलिए इतना सारा कूट रही हूँ। कूट कर अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा खांसी आ रहा है तो कूट कर पाउडर बनाकर आप किसी भी पॉलीथीन में या पेपर में या फिर किसी भी छोटे से डिब्बे में भर कर रख दें। तो मैं चलती हूँ कूटने। तो देखिए पाउडर बनके तैयार हो गया है। तो मैं पेपर ले ली हूँ, अब पाउडर को निकालूंगी। इस तरीके से अच्छे से रगड़ कर पाउडर को निकाल लें। अदरक को कूट लेती हूँ, थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ ताकि अदरक का रस अच्छे से निकले। एक कटोरी ली हूँ तो इसको हाथ से इस तरीके से निकाल लूँगी और इसका जो है जूस निचोड़ कर निकाल लेना है इस तरीके से। और ये जो अदरक का खूजा है इसको फेंके ना, चाहे तो आप मसाले में यूज कर लें या फिर चाय बनाते समय चाय में यूज कर लें। कटोरी को गैस पे रख दी हूँ, गैस जला ली हूँ और ये देखिए थोड़ा सा शहद ली हूँ। अगर आपके पास शहद नहीं है तो आप गुड़ भी यूज कर सकते हैं। और थोड़ा सा लौंग और काली मिर्च का पाउडर मिक्स कर लेती हूँ। गैस को बंद कर दूँगी। बस इसको गरम करना है, पकाना नहीं है। हनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप बच्चे को पिला रहे हैं तो, लेकिन अगर हनी शहद नहीं है तो आप गुड़ भी यूज कर सकते हैं। इसको पकाना नहीं है, सिर्फ गरम करना है। आप गरम नहीं करेंगे तो ठंडा रहेगा तो इसकी वजह से और भी ज़्यादा खांसी आना शुरू हो जाएगा। इसीलिए थोड़ा गुनगुना गरम कर लें और गरम करने के बाद आप इसे बच्चे को पिला सकते हैं। अगर 6 महीने से ऊपर का बच्चा है तो हनी या फिर गुड़ ज़रूर डालें, नहीं तो तीखा बहुत ज़्यादा लगता है तो तीखे की वजह से खांसी बहुत ज़्यादा आना स्टार्ट हो जाएगा और फिर बच्चा पी भी नहीं पाएगा अगर आप शहद या फिर गुड़ नहीं डालेंगे तो इसीलिए शहद या गुड़ ज़रूर यूज करें। इस तरीके से 1 चम्मच सुबह और शाम बच्चे को ज़रूर पिलाएं, तो इससे जो है खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर बच्चे को आराम नहीं मिल रहा है, खांसी बढ़ते जा रहा है या फिर खांसी नहीं सही हो रहा है तो इसके साथ साथ आप दवा भी ज़रूर करवाएं। घरेलू उपाय ज़रूर करें, इस तरीके से बच्चे को पिलाएं। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।